Good morning, dear students. Once again, you all are welcome to the English lecture, and we are continuing our chapter number 2, that is the tsunami. And today we are going to start the part number 2. As in part number 1, I have already told you in this chapter we are going to see the effect of tsunami in people's life, how the tsunami affected people, made their life more worst, how people lost their beloved one. We have seen this in part 1. Dear students, in part 2 we are going to see how a girl, Tilly Smith, bravely fought against the tsunami, how she used her senses and saved her life, her family's life, and also the people around the beach. She saved the life of. इस पार्ट में हम ये देखने वाले हैं, एक टिल स्मिथ करके एक बच्ची के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, विच इज़ अ रियल स्टोरी. आप लोग इसको गूगल करके भी देखिएगा कि किस तरह एक छोटी सी बच्ची ने अपने प्रॉपर सेंसेस को यूज़ करके उसके स्कूल में जो उसके टीचर ने उसको ज्योग्राफी, अर्थक्वैक, सुनामी, इन सब चीज़ों के बारे में जो लेक्चर बताया था, हाउ शी यूज्ड हर नॉलेज इनटू सेविंग द लाइफ ऑफ हर सेल्फ, हर फैमिली एंड पीपल अराउंड हर. तो इसके बारे में हमको इस पार्ट में पढ़ना है. लेट्स स्टार्ट. Tilly Smith, a British schoolgirl, was able to save many lives when the tsunami struck Phuket Beach in Thailand. Though she has won a number of awards, her parents haven't allowed their daughter to be interviewed on the television and made into a heroine. Why do you think they took that decision? यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि टिली स्मिथ एक ब्रिटिश स्कूल, यानी कि ब्रिटेन में वो रहती हैं, एक ब्रिटिश स्कूल में पढ़ती हैं जिनका नाम है टिली स्मिथ. ये अपनी फैमिली के साथ गई हुई थी थाईलैंड जिस दिन ये सुनामी आई. उस दिन फुकेट बीच पे थाईलैंड में ये सभी इन्जॉय कर रहे थे और अचानक उनको ये सेंस हुआ उस पर्टिकुलर सी बीच को देख कर कि नहीं, कुछ तो गड़बड़ होने वाली है, और उन्होंने अपने फैमिली की और वहाँ पे जो इर्द गिर्द लोग मौजूद थे उन सबकी जान बचाई. इसके लिए टिली स्मिथ को बहुत सारे अवार्ड शोज़ में बुलाया गया, बहुत सारे इंटरव्यू में बुलाया गया, बहुत सारे अवार्ड दिए गए. मगर चूँकि टिली स्मिथ छोटी थी, उस वक्त उनके पेरेंट्स ने उनको अलाउ नहीं किया कि वो इतने सारे इंटरव्यूज़ में जाएँ. आपको क्या लगता है कि उनके पेरेंट्स ने ये डिसीजन क्यों लिया होगा? यहाँ पर ये क्वेश्चन आपसे किया जा रहा है. लेट्स मूव ऑन टू द स्टोरी. Now, here is a story from Thailand. The Smith family from southeast England was celebrating Christmas at beach resort in southern Thailand. Tilly Smith was a 10-year-old schoolgirl. Her sister was 7-year-old. Their parents were Penny and Colin Smith. तो यहाँ पर आपको 3 लाइन में इनकी पूरी फैमिली की डिस्क्रिप्शन दी गई कि इनकी मम्मी थी जिनका नाम था पेनी और पापा थे जिनका नाम था कॉलिन स्मिथ. टेली स्मिथ जो खुद की 10 साल की एक लड़की थी जो ब्रिटिश स्कूल में पढ़ा करती थी, और उनकी एक बहन थी जो कि थी 7 साल की. ये चारों लोग गए हुए थे फुकेट बीच थाईलैंड में, जहाँ पर ये सभी के सभी क्रिसमस सेलिब्रेट कर रहे थे. इट वॉज 26 December 2004. डेडली सुनामी वेव्स वर ऑलरेडी ऑन देयर वे. They had been triggered by a massive earthquake off northern Sumatra earlier that morning. तो उस दिन 26 दिसंबर 2004 को ये सुनामी वेव्स पूरे स्पीड के साथ सुमात्रा में एक अर्थक्वेक के कारण क्या हुई थी, उठ चुकी थी. सुमात्रा में एक भूकंप आया, भूकंप के झटके लगे जिसके वजह से वहाँ पर सुनामी उठ चुकी थी और वो पूरी तेज़ी के साथ बढ़ते हुए फुकेट बीच थाईलैंड की तरफ बढ़ी जा रही थी. द वाटर वॉज स्वेलिंग एंड केप्ट कमिंग इन. पेनी स्मिथ रिमेंबर्ड. द बीच वॉज गेटिंग स्मॉलर एंड स्मॉलर. आई डिडंट नो व्हाट वॉज हैपनिंग. पेनी स्मिथ जो टिली स्मिथ की मम्मी है वो ये बताती हैं कि हम सभी बीच पर थे. अचानक हम देखते हैं कि समुद्र की लहरों की ऊंचाई जो है वो बढ़ती जा रही है और वो अपनी पूरी फुल स्पीड और पूरी हाइट के साथ हमारे बीच की तरफ बढ़ता आ रहा है, और थोड़ी ही देर में पूरा का पूरा बीच जो है वो पानी में डूब गया और वहाँ पे बीच का अब नामो निशान नहीं था. हर तरफ सिर्फ पानी ही पानी नहीं था. मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अचानक ये हो क्या रहा है. ये टेली स्मिथ की जो मम्मी है वो रिकॉल करते हुए अपनी मेमोरी को इस दिन के बारे में बताती है. बट टिली स्मिथ सेंस दैट समथिंग वॉज रॉन्ग. हर माइंड kept going back to a geography lesson she had taken in England just 2 weeks before she flew out to the
थाईलैंड विथ अ फैमिली। अब देखिए किस तरह यहाँ पे टिली स्मिथ अपने ज्योग्राफी लेसन को, जो कि उसने स्कूल में पढ़ा था, जहाँ पे उनकी टीचर ने बताया था कि कभी इस तरह की सिचुएशन आती है कि अर्थक्वेक आता है या फिर फ्लड आता है या फिर सुनामी आती है, तो आपको किस तरह से अपने आप को बचाना है, आपको किस तरह से पता लगाना है कि कुछ तो भी गड़बड़ होने वाली है। तो देखो बच्चों कैसे अपने नॉलेज को, अपने चैप्टर को यहाँ पर जो टिली स्मिथ है वो यूज़ कर रही है। ठीक वैसे ही आप लोगों को भी ये चैप्टर पढ़ के यहाँ पर सीखना है कि किस तरह लोगों ने वहाँ पर अपनी चतुराई से, अपनी बुद्धिमानी से अपने आप को बचाया और टिली स्मिथ ने किस तरह अपने आप को बचाया। तो आपको न केवल चैप्टर को पढ़ना होता है बल्कि यहाँ पे सीखना भी होता है कि हाउ कैन यू यूज़ योर नॉलेज, योर लर्निंग इनटू एनी चैप्टर विच यू आर गोइंग टू रीड इन दिस। ओके, सो लेट्स गो अहेड। तो अचानक टिली स्मिथ को ये फील हुआ कि नहीं, कुछ तो गड़बड़ होने वाली है। तो उनको ये याद आया कि किस तरह उनकी ज्योग्राफी लेसन में उनकी मैडम ने उनको बताया था कि अगर इस तरह की कोई मुसीबत आती है तो उसको कैसे टैगल करना है। तो थाईलैंड आने के 2 वीक के पहले ही ज्योग्राफी में ये लेसन टिली स्मिथ ने पढ़ा था, जिसको वो रिकॉल करती है और उनको ये एहसास हो जाता है कि नहीं, कुछ तो गड़बड़ यहाँ पर होने वाली है। और इस एहसास के चलते जो टिली स्मिथ है वो कहीं ना कहीं ये रियलाइज़ कर पाती कि अभी कुछ तो ठीक नहीं है। टिली सॉ अ सी स्लोली राइज and start to foam, bubble and form whirlpools. She remembered that she had seen this in class in a video of a tsunami that had hit the Hawaiian island in 1946. Her geography teacher had shown her class the video and told them that tsunamis can be caused by earthquake, volcano and landslide. और अचानक उस समय टिली स्मिथ को याद आता है कि 2 हफ्ते पहले जब वो थाईलैंड नहीं आई थी, वो वहाँ पर थी, ब्रिटेन में थी, उनकी टीचर ने ज्योग्राफी क्लास में एक वीडियो दिखाया था कि सुनामी आखिर आता कैसे है। तो उनको ये याद आया कि सुनामी आता है अर्थक्वेक यानी कि भूकंप के कारण, वोल्केनो यानी कि ज्वालामुखी के फटने के कारण, और लैंडस्लाइड यानी कि ज़मीन के एक हिस्से के टूट के गिर जाने के कारण भी सुनामी आता है। और जब सुनामी आता है तो कैसे, जो वीडियो उनकी टीचर ने उनको दिखाया था वो था हवाईयन आइलैंड के 1946 का वीडियो। तो उस वीडियो में टिली स्मिथ ने गौर से देखा था कि जब सुनामी आ रहा होता है तो किस तरह से सी राइज होने लगती है, उसमें फोम बनने लगते हैं, झाग बनने लगता है, बबल यानी कि बूंदें बनने लगती हैं, और वर्लपूल बनने लगते हैं यानी कि जब हम पानी की एक बूंद ऐसे गिराते हैं तो और भी बहुत सारी लहरें फॉर्म होने लगती हैं। जब आप वॉशिंग मशीन को ऑन करते तो वॉशिंग मशीन किस तरह पानी गोल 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 घूमने लगता है, तो उसको वर्लपूल बोला जाता है। ठीक वैसा ही कुछ झाग, वैसे ही कुछ बुदाहट, बुलबुले और वर्लपूल जैसा स्ट्रक्चर टिली स्मिथ को लगा कि अभी समुद्र में बन रहा है, और वो चौकन्नी हो गई। क्यों हो गई? क्योंकि उन्होंने अपना लेसन बहुत ध्यान से पढ़ा था। Tilly started to scream at her family to get off the beach. She talked about an earthquake under the sea. She got more and more hysterical, said her mother, Penny. I didn't know what a tsunami was, but seeing my daughter so frightened, I thought something serious must be going on. तो उनकी मम्मी पेनी ये बताती हैं कि जैसे ही मैंने देखा कि टिली जो है वो डर गई हैं और ज़ोर ज़ोर से चिल्ला गई हैं कि मम्मी, सी पे एक भूकंप आया है, एक अर्थक्वेक का झटका आया है जो कि नॉर्मल नहीं था। टिली बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी और अपनी बेटी टिली को इस तरह से चिल्लाते हुए देख के उनकी मम्मी पेनी को भी लगा कि नहीं, कुछ तो गड़बड़ है, और उन्होंने टिली को सीरियसली लिया और वो सभी लोग डर गए। और डर के इस चीज़ को सीरियसली लेते हुए उन्होंने तुरंत बीच को छोड़ने का डिसीज़न लिया। टिली's parents took her and her sister away from the beach too, to the swimming pool at the hotel. A number of other tourists also left the beach with them. Then it was as if the entire sea had come out after them. I was screaming, "Run!" जैसे उन्होंने ये डिसीज़न लिया, वो ये देखते हैं कि हम सबको अब इस तरफ अपने होटल में भाग जाना चाहिए। वो वहाँ पर थाईलैंड में एक होटल में रुके हुए थे, तो अपने होटल की तरफ भागते हैं जहाँ पे एक स्विमिंग पूल था, और अपने साथ में वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाते हैं, रन रन रन, ताकि और लोग भी उनके साथ भागे। जब बाकी के लोग ये देखते हैं कि टिली, उनकी मम्मी पेनी और उनकी बहन और उनके पापा सभी के सभी होटल की तरफ भाग रहे हैं, तो बाकी लोगों को लगता है कि नहीं, कुछ तो गड़बड़ है, अगर ये लोग भाग रहे हैं तो हमें भी भाग जाना चाहिए। और बाकी लोग भी टिली की फैमिली को फॉलो करते हुए अपने अपने होटल्स की तरफ भागते हैं। और जब सभी लोग भाग रहे होते हैं तो ये देखते हैं कि सी का लेवल अचानक से बढ़ रहा है और वो उनके बीच की तरफ आ रहा है, और वो सब लोग सी की तरफ ना भाग करके अपने होटल की तरफ भागते हैं और अपनी जान को बचाते हैं। The family took refuge in the 3rd floor of the hotel. The building withstood the surge of 3 tsunami waves. If they had stayed on the beach, they would not have been alive. The Smith later met other tourists who had lost entire families. Thanks to Tilly and her geography lesson that they had been
forewarned. Tilly went back to her school in England and told her classmate the terrifying tale. तो जब वो लोग अपने होटल में जाते हैं तो सभी के सभी टूरिस्ट और टिली की फैमिली भी सब कुछ 3rd फ्लोर में आ जाते हैं और तब तक उस बिल्डिंग में सुनामी के 3 बड़े झटके लग चुके होते हैं। ऐसे तो कई बिल्डिंग, कई जंगल, कई शहर तबाह हो गए होते हैं, मगर टिली की उस होटल की बिल्डिंग सुनामी के इन 3 झटकों को सह जाती है और वे सब के सब बच जाते हैं। जब टिली अपनी पूरी फैमिली के साथ इस सुनामी के झटके के निकलने के बाद बाहर आती हैं तो वो लोग और भी फैमिली से मिलते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि वो लोग ठीक है कि नहीं, और उनको वो लोग क्या करते हैं, कंसोल करते, बेटा सांत्वना देते हैं। और जब उनकी फैमिली यहाँ से वापस इंग्लैंड जाती है तो अपने स्कूल में टिली अपने दोस्तों को ये कहानी बताती हैं कि किस तरह उन्होंने होशियारी से काम लिया और अपनी परिवार की जान बचाई और साथ ही साथ और लोगों की भी जान बचाई। मूविंग टूवर्ड्स टू द 3rd पार्ट ऑफ योर चैप्टर, अब हम देखेंगे कि किस तरह टिली ने तो होशियारी दिखाई, क्या जानवर भी इस तरह का सेंस दिखा पाते हैं या नहीं, आखिर क्या होता है, वो लोग कैसे सेंस कर पाते हैं कि अब सुनामी आने वाला है, हमें ये जगह छोड़ देनी चाहिए। सो लेट्स मूव टू द पार्ट 3 एंड रीड इट। लुक केयरफुली एट द पिक्चर ऑफ द बॉय एंड हिज डॉग एंड ट्राई टू डिस्क्राइब द थिंग्स दैट यू सी यूजिंग जस्ट वर्ड एंड फ्रेजेस। ईदर द टीचर or one of the student can write down the words and phrases on the blackboard. This is how you can start. Calm, blue sea, ruined hearts. इस पिक्चर में एक बच्चे को देखिए, वो अपने एक डॉग के साथ बैठा हुआ है, क्योंकि उसके डॉग ने पहले ही सेंस कर लिया कि कुछ गड़बड़ है, तो वो अपने मालिक के साथ पहले ही निकल चुका था और वो और उसके मालिक दोनों की जान बच गई। तो क्या आप और आपके टीचर मिल करके इस पिक्चर को देख के कोई भी एक स्टोरी लिख सकते हैं? अगर हाँ, तो कुछ वर्ड और फ्रेजेस को फॉर्म करते हुए अपने ब्लैक बोर्ड में दिस इज़ हाउ यू कैन स्टार्ट काम ब्लू सी रून्ड हर्ट्स, ये यूज़ करते हुए एक कहानी फॉर्म करने की कोशिश करिए। ये आपको यहाँ पर फर्स्ट पैरा में बोला जा रहा है। अब हम आगे देखते हैं। बिफोर द जायंट वेव स्लैम इनटू द कोस्ट इन श्रीलंका एंड इंडिया, वाइल्ड एंड डोमेस्टिक एनिमल सीम टू नो व्हाट वाज अबाउट टू हैपन। इससे पहले कि श्रीलंका में और इंडिया में, वहाँ के तटों पे, वहाँ के समुद्री हार्बर वेव्स पे ये सुनामी आती, लोग ये देखते हैं कि जितने भी डोमेस्टिक एनिमल्स हैं वो अपने अपने जगहों को छोड़ करके आगे बढ़ रहे हैं, भाग रहे हैं। दे फ्लीड टू सेफ्टी, वो उस तरफ जा रहे हैं जहाँ पे उनको सेफ्टी मिले। अकॉर्डिंग टू आई विटनेसेस अकाउंट, एलिफेंट स्क्रीम्ड एंड रैन फॉर द हायर ग्राउंड, डॉग्स रिफ्यूज टू गो आउटडोर्स, flamingos abandoned their low-lying breeding areas, and zoo animal rushed into their shelter and could not be enticed to come back out. लोग जिन्होंने ये चीज़ें विटनेस की वो ये बताते हैं कि जिस दिन ये सुनामी के झटके आने वाले थे उसके 2-3 दिन पहले से ही जितने भी एलिफेंट्स थे वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाते हुए हायर ग्राउंड की तरफ भगते हुए दिखते थे। जिनके भी घरों में डॉग्स थे या जो भी आपके स्ट्रे डॉग्स भी थे, वो सब के सब बाहर निकलने से मना करते थे। फ्लैमिंगो जो इस सीज़न में अपने अंडे देने आती हैं, ब्रीडिंग करने आती हैं, वो ये देख पा रही थी कि उन्होंने अपना लो लाइंग एरिया ब्रीडिंग करने का, अपना अंडा देने का छोड़ रखा था। सारी की सारी फ्लेमिंगोज इन सी सोर्स को छोड़ करके क्या कर रही थी, भाग रही थी। जू एनिमल्स भी अपने अपने शेल्टर के अंदर बिल्कुल एंटाइस्ड होकर के घुसे हुए थे, वो बाहर आने से बिल्कुल रिफ्यूज़ करने लगे थे। तो कहीं ना कहीं से ये पता चलता है कि जानवरों को क्या एक तरह की सेंसेस हो पाती है कि कुछ तो गड़बड़ होने वाली। क्या हमें भी उनकी सेंसेस को मानना चाहिए या नहीं? चलिए आगे देखते हैं। मैनी पीपल बिलीव दैट द एनिमल possess a sixth sense and know when the earth is going to shake. Some experts believe that animals' more acute hearing help them to hear or feel the earth's vibration. They can sense an approaching disaster long before humans realize what's going on. बहुत से ऐसे लोग ये मानते हैं कि एनिमल के अंदर एक सिक्स सेंस होती है जिससे उनको पहले ही पता चल जाता है कि अर्थक्वेक आने वाला है। वो अर्थक्वेक के झटके को उसके आने के पहले फील कर पाते हैं। बहुत से एनिमल जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये भी मानते हैं कि एनिमल के अंदर एक एक्यूट हियरिंग होती है जिससे वो लोग पहले से ही सुन पाते हैं भूकंप के झटकों को और उस जगह को छोड़ करके वो जो है इंसानों के पहले चले जाते हैं। और इंसान तो बस ये सोचते ही रह जाते हैं कि आखिर ऐसा हो क्यों रहा है, उनको तो समझ में भी नहीं आता। इससे पहले वो जानवर जो होते हैं इसको सेंस करके उस जगह को छोड़ के चले जाते हैं। वी कैन नॉट बी श्योर वेदर एनिमल हैव अ सिक्स सेंस और नॉट। हम ये श्योरली नहीं कह सकते कि उनके पास ये सिक्स सेंस है या नहीं है, बट डेटा को देख के हम ये कह सकते हैं। क्योंकि जब हमने डेटा को रिसर्च किया तो हमने ये देखा कि दुनिया में टोटल 1.5 लाख लोग जो हैं वो मारे जा चुके हैं, घायल हुए हैं सुनामी के झटकों में
जबकि एनिमल का रिपोर्ट बिल्कुल नहीं के बराबर है। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि एनिमल को पहले ही सेंस हो चुका था, वो इस जगह को छोड़ के जा चुके थे, तभी तो रिपोर्ट में हमको ये पता चला कि ज़्यादातर लोग मरे हैं, ज़्यादातर लोगों की आबादी मरी, इंसान की आबादी मरी है, जानवरों की नहीं। Along India's Kedalar coast, where thousands of people perished, buffaloes, goats and dogs were found unharmed. जो एक कदलर कोड है हमारे इंडिया का, वहाँ पर हमने ये देखा कि जितने भी बफेलो हैं, गोट हैं, डॉग्स हैं और पेरिस्ड हैं, ये सब लोग जो हैं बच गए हैं, जबकि लोग ज़्यादातर घायल हुए हैं। दूसरी तरफ हम ये देखते हैं, द याला इंटरनेशनल पार्क इन श्रीलंका इज़ होम टू वेराइटी ऑफ एनिमल इंक्लूडिंग एलिफेंट, लेपर्ड एंड 130 स्पीशीज ऑफ बर्ड. 60 visitors were washed away from the Patangala beach inside the park, but no animal carcasses were found except 2 or 4 buffaloes. तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि इंडिया में जो कदलर कोस्ट है वहाँ पर बहुत सारे थाउजेंड्स ऑफ लोगों को हमने मरते हुए देखा, घायल होते हुए देखा, जबकि वहाँ पर रहने वाले बफेलोज, गोट्स और डॉग्स को कोई भी नुकसान नहीं पहुँचा था, क्योंकि उनको पहले से पता चल चुका था, वो इस जगह को छोड़कर एक सेफ़ प्लेस पे जा चुके थे। वहीं पर श्रीलंका में एक याला इंटरनेशनल पार्क भी है, जहाँ पर बहुत सारे वैरायटी ऑफ एनिमल रहते हैं, लेपर्ड्स रहते हैं, 130 स्पीशीज़ ऑफ बर्ड्स रहती हैं। वो लोग भी अपने सेफ़र प्लेस पे जा चुकी थी, अपने अपने शेल्टर में वो लोग छुप कर रह चुके थे और उन्होंने किसी तरह अपनी जान बचा ली थी। बट एट द सेम टाइम उस याला इंटरनेशनल पार्क में जो बाकी के 60 से 70 लोग थे, वो अपनी जान उस पार्क के अंदर नहीं बचा पाए, क्योंकि उनको नहीं पता था कि सुनामी आने वाली है। जब सुनामी आई, ये सभी लोग बह गए, मर गए, घायल हो गए और हमको इनके कैरकेसेस मिले, यानी इनके अवशेष मिले, ठीक है, इनकी कोई ना कोई निशानी मिली। बट एट द सेम टाइम यारा इंटरनेशनल पार्क के जितने भी जानवर थे, इन्होंने अपने आप को वहाँ से भग करके, वहाँ से कोलैप्स करके, वहाँ से हायर लैंड्स पे जा कर के अपनी जान को बचा लिया था। About an hour before the tsunami hit, people at Yara International Park had observed 3 elephants running away from the Patangala beach. सुनामी आने के 1 से 2 घंटे पहले यारा इंटरनेशनल पार्क में लोगों ने ये ऑब्ज़र्व किया कि 2 से 3 हाथी चिंघाड़ते हुए, चिल्लाते हुए पतंगला बीच को छोड़ करके हायर लैंड की तरफ भाग रहे थे। पर लोग ये नहीं समझ पाए कि वो लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं। A Sri Lankan gentleman who lives on the coast near the gale said his 2 dogs would not go for their daily run on the beach. They are usually excited to go on the outside, but he said on that day they refused to go out and mostly probably saved his life and his owner's life. एक वहाँ पे शहर है बच्चों श्रीलंका में जिसका नाम है गेल, जहाँ पर एक व्यक्ति रहते हैं जिनके पास 2 डॉग हैं। वो अपने डॉग्स को आए दिन ये तो घुमाने जाया करते थे, उनके डॉग से बड़े एक्साइटेड हुआ करते थे घूमने के लिए, लेकिन उस दिन जिस दिन ये सुनामी आने वाली थी, उनके डॉग्स ने बाहर जाने से रिफ्यूज़ कर दिया। उनके मालिक ने उनको खींच के लेके जाने की कोशिश करी, पर उन्होंने पूरी ताकत लगा के, उन डॉग्स ने पूरी ताकत लगा करके अपने मालिक को बाहर जाने से रोक लिया, जिससे सुनामी जब आई तो उनके मालिक की भी जान बच गई और उन डॉग्स की भी जान बच गई। तो इस पूरे चैप्टर में हमने 3 तरह की स्टोरी देखी। पहला पार्ट जहाँ पे कुछ लोगों का बहुत नुकसान हुआ, दूसरा पार्ट जहाँ पे टिली स्मिथ जैसे लोगों ने अपनी होशियारी से अपनी और बाकी लोगों की जान बचाई, तीसरा पार्ट हम ये देखते हैं कि किस तरह जानवरों ने अपने सेंस को यूज़ करके अपनी जान बचाई। तो इस पूरे चैप्टर में हमने 2-3 तरह के जगहों के बारे में देखा, अंडमान निकोबार आइलैंड्स और उनके कोस्टल एरियाज़ जैसे कि कछाल और ननकावरी। दूसरे पार्ट में हम देखते हैं कि किस तरह टिली स्मिथ जो थाईलैंड में थी, वहाँ पर फुकेट बीच में उन्होंने अपनी और अपने लोगों की जान बचाई। तीसरे सिनारियो में हम देखते हैं कि किस तरह इंडिया और श्रीलंका में यारा इंटरनेशनल पार्क में और जो एक और सिटी है जिसका नाम है गेल जो श्रीलंका में है, वहाँ के जानवरों ने अपनी जान बचाई जबकि लोग अपनी जान नहीं बचा पाए। हमें किस तरह सतर्कता से काम करना चाहिए, प्रिवेंशन के साथ काम करना चाहिए, हमें अपने नॉलेज, हमारे एक्शंस को इस तरह के सिचुएशन में किस तरह से यूज़ करना चाहिए कि हम अपनी और अपने लोगों की जान बचा सकें और इस सुनामी जैसी बुरी डिज़ास्टर से बच सकें। तो बच्चों, आई होप आप लोगों ने ये चैप्टर एंजॉय किया होगा। इसको यूज़ करें अपने जनरल नॉलेज को बढ़ाने के लिए। इस तरह की सिचुएशन आती है तो किस तरह हमको रिएक्ट करना चाहिए यह समझने के लिए, और साथ ही साथ
इस चैप्टर में जो टिली स्मिथ नाम का कैरेक्टर बच्चों आप लोगों को बताया गया, इसको गूगल करें, इसके बारे में पढ़ें और इसके बारे में जानें। मैंने बाद में रिसर्च किया तो पाया कि बाद में टिली स्मिथ जो बड़ी हो गई तो उनके पेरेंट्स ने उनको अलाउ किया कि वो इंटरव्यू करें, तो उनके इंटरव्यूज़ भी आपको यूट्यूब में मिल जाएंगे। आई होप आप लोगों को ये चैप्टर समझ में आया हुआ, आप इन्जॉय करेंगे। सो डू इन्जॉय दिस वीडियो and keep practicing. We will meet in our live class and we will discuss about the chapter further. Thank you, my dear students. Have a nice day. Keep enjoying. Be safe. Be at home and take care. Bye bye.